बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं अब्दुल्ला अख्तर और आप देख रहे हैं अब्दुल्ला एंटरटेनर्स। वेलकम बैक टू अगेन न्यू वीडियो। आई होप के सब दोस्त ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे और मज़े सारी वीडियोस देख रहे होंगे। तो मैं इस टाइम मौजूद हूँ सियालकोट में अकबराबाद रोड पे आपको पता होगा एक नया पेट्रोल पंप खुला है। उसके बैक साइड पे यहाँ पर माशाल्लाह बड़े प्यारे प्यारे बछड़ों की अनलोडिंग होने लगी है। बारिश भी काफ़ी ज़्यादा है तो मैंने सोचा कि ना बारिश में मंडी जाया जाए और आपको बछड़े दिखाए जाए। तो अनलोडिंग होने लगी है, इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में अनलोडिंग चेक करवाते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर किसी भाई ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाली हर नई अपडेट आप तक आसानी से पहुंच सके। तो ये देख सकते हैं ये गाड़ी है, ठीक है, और इसमें बछड़े भी हैं। आपको पीछे से बारिश की आवाज़ भी आ रही होगी। तो ये पहला बछड़ा इन्होंने उतार लिया माशाल्लाह। चेक करवाते हैं आपको। ये बछड़ा उतरा है, ये वाला जानवर उतरा है अभी। तो दूसरे जानवर भी आपको चेक करवाते हैं। उस्ताद जी केरी जगह तो है नहीं जानवर? प्रोपी नागरा से बछड़े आए हैं जी माशाल्लाह। कैटल फार्म का की नाम जी? ताया जी कैटल फार्म के बछड़े आए हैं जी माशाल्लाह। चेक करें, एक बड़ा जानवर उतरा है। 5 जानवर जी भला? 5 जानवर आए हैं जी सिर्फ, क्योंकि बड़े जानवर हैं तो इस वजह से जो है ना गाड़ी में इतने जानवर ही आ सकते हैं इस गाड़ी में। तो ये देखे जी माशाल्लाह जी। बारिश में जो है ना बाहर रुक गया था तो ये उतर गया बछड़ा। उसके बाद ये बछड़ा चेक करें माशाल्लाह बड़ा प्यारा जानवर उतरा है ये भी। ये देखे जी 3 जानवर उतर गए हैं बड़ी आसानी से जो है ना ये उतर गए हैं माशाल्लाह। बड़े प्यारे जानवर हैं। तो बारिश की वजह से जो है ना ये मोबाइल मेरा बीच में स्किप हो गया था, क्योंकि वो टच हो जाता है ना बारिश के कतरा पड़े तो वो बंद हो गई थी वीडियो। तो ये 2 जानवर रह गए। प्रोपी नागरा से जानवर आए हैं, ताया जी कैटल फार्म के बछड़े हैं जी माशाल्लाह। अभी वो 3 छोड़ के आते हैं, फिर इंशाल्लाह वो इनको उतारेंगे तो ये भी आपको चेक करवा देंगे। एक छोटी सी अनलोडिंग थी और मैं भी फ्री था तो मैंने सोचा कि चले मंडी चलते हैं और कोई बछड़ा वगैरह देखते हैं। शॉर्ट्स तो मैंने बना लिए हैं, तो बाकी इंशाल्लाह ये वाली वीडियो भी जो है ना आपके साथ बना के शेयर कर दूँगा। तो माशाल्लाह बड़े प्यारे जानवर है, प्रोपी नागरा से जानवर आए हैं। और काफ़ी भाई कमेंट्स भी कर रहे थे पहाड़ी बकरों के भी रेट्स बताएं और उस साइड पे जाके ना चक मडार वाली साइड पे। तो यार आज मैं गया हुआ था वहाँ पे, आपने देखी होंगी मेरी वीडियो 2 मंडी की, मैंने वहाँ की मंडी की वीडियो बनाई है। तो वो जो है ना वहाँ पे पहाड़ी बकरे और मुझे नहीं थे मिले। वो जो पहले आपने देखे थे वो तो मुझे मिल गए थे, लेकिन अभी नए जानवर जो है ना मुझे नहीं मिले, जिस वजह से मैं जो है ना वीडियो नहीं बना सका और मज़ीद उधर पहाड़ी बकरों की। तो इंशाल्लाह आपको आप बेफिक्र हो जाए, मुझे पता है आपको पहाड़ी बकरों का बहुत ज़्यादा शौक़ है, बछड़ों का और पहाड़ी बकरों का। बस देसी बकरों की डिमांड जो है ना इस दफ़ा कम आ रही है, पहाड़ियों की ज़्यादा। तो इस वजह से जो है ना मुझे पता है मैं इंशाल्लाह आपके साथ बना के शेयर ज़रूर करूँगा। तो बारिश काफ़ी तेज़ है, लेकिन फिर भी सिर्फ आपकी वजह से कि आप ज़रा शौक़ कर लें, हर बंदा नहीं आ सकता मंडी इस वजह से जो है ना मैं बना के आपके साथ वीडियो शेयर कर रहा हूँ। तो बारिश हो रही है तेज़, ठीक है। और ये बिल्डिंग आपको नज़र आ रही होगी, मंडी में खड़े होगे ना ये बिल्डिंग नज़र आती है, पेट्रोल पंप के पीछे है। तो यहाँ पर ये अनलोडिंग कर रहे हैं। तो पेट्रोल पंप के सामने सर्विस स्टेशन है, वहाँ पर ये बछड़े आए हैं, ठीक है। माशाल्लाह बड़े प्यारे प्यारे जानवर हैं। ये दोनों जानवर आप चेक कर सकते हैं, एक सफ़ेद जानवर है और एक साथ जो है ना ये बड़ा जानवर है। तो बाकी वो आते हैं लेने दूसरे जानवरों को, तो ये खोलते हैं तो फिर इंशाल्लाह ये भी आपको दिखाते हैं जी। बांध के आ गए हैं अब, ये वाले बछड़े भी आपको चेक करवाते हैं। दोनों उतरते हैं तो माशाल्लाह उतारने लगे हैं जी। ये देखे जी माशाल्लाह। साजी केरी नस्ल देने दोवें जानवर? साजी केरी नस्ल दे जानवर ने नुकरा नाल अबलक, एक वाइट नुकरा है जी और एक अबलक जानवर है माशाल्लाह। और उतारते हैं जी, आपको चेक करवाते हैं माशाल्लाह। बहुत ही प्यारे जानवर है, ये बड़ा सफ़ेद वजनी है। तो ये उतारते हैं, मैं थोड़ा सा पीछे हो जाता हूँ इस साइड। ये देखे जी माशाल्लाह बड़ा प्यारा जानवर माशाल्लाह माशाल्लाह। बहुत वजनी जानवर है, वजनी। तो ये देखें ये भी उतरने लगा, थोड़ा सा तंग कर रहा है।
वो बाहर वाला भी आप जानवर चेक करें, ये वाला भी। वो तंग कर रहा है थोड़ा सा जानवर। ओ बच्चा मुंडे को फड़ो, गांडा गई है लायो तो ये नु कर ले नहीं दुआ नु खड़ेंगे तो आराम ना टुर जाएंगे। नहीं वो नहीं ना जाना। डर रहा है थोड़ा सा जानवर। बहुत प्यारा जानवर है, नुकरा, सफ़ेद नुकरा। और उसकी जो है ना रस्सी थोड़ी सी टाइट हो गई है मुझे लगता है, तो वो खुल ही नहीं रही अभी। बाकी तब तक ये जानवर आप चेक कर सकते हैं, बड़ा वजनी जानवर है, हैवी वेट का। इतनी दूर से मैं वीडियो बना रहा हूँ लेकिन फिर भी देख सकते हैं आप माशाल्लाह। बछड़े की खूबसूरती आप चेक कर सकते हैं। तो ये जो उसकी रस्सी खुल गई है माशाल्लाह, ये वाला जानवर भी आप चेक कर सकते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। ये भी उतर गया है, 5 बछड़े थे, 5 के 5 ही उतर गए हैं माशाल्लाह। तो सारे जानवर आपको चेक करवा दिए हैं, बड़े ज़बरदस्त प्रिंट हैं इनके और बड़े जानवर हैं ये। ठीक है, ताया जी कैटल फार्म पे ये बछड़े आए हैं माशाल्लाह। तो ले जी उतर गए हैं बछड़े, आपको अनलोडिंग चेक करवा दिया। तो जानवर आपने सारे देख लिए हैं। तो ले फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, तो आगे आने वाली हर नई अपडेट आप तक आसानी से पहुँच सके। मिलते हैं आपको इंशाल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।